दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सद्दाम हुसैन और आप देख रहे हैं सद्दाम व्लॉग्स NRPT चैनल। दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है शमशाबाद से महबूबनगर रेलवे स्टेशन तक का वीडियो है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो में हमारे साथ आप लास्ट तक ज़रूर जुड़ेंगे। दोस्तों, वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।